सो गाइस 83K में और एक पीसी कंपोनेंट का वीडियो लेकर आ चुके हैं, फुल बिल्ड पीसी कंपोनेंट का वीडियो लेकर आ चुके हैं। तो इधर गीगाबाइट B450 और इसका मदरबोर्ड, कलरफुल GTX 1650 ग्राफिक कार्ड, एंटी स्पॉट 511 मैक्स कैबिनेट, Ryzen 5 3600 प्रोसेसर, SSD 500 GB का, XPG का रैम है, इधर 2 स्टिक 8 GB का, कूलर मास्टर का पावर सप्लाई। तो ये ले सकते हो, लाइव स्ट्रीमिंग गेमिंग सब हो जाएगा गाइस, सब गेम खेल सकते हो इसमें, तो ले सकते हो ये आप।